भारत में पहली यात्री रेलगाड़ी कब किस रेलवे लाइन पर और किस शहर में चली थी? भारत में पहली रेलगाड़ी का इतिहास 170 साल पुराना है। पहली यात्री रेलगाड़ी 16 अप्रैल 1853 को पोरबंदर से मुंबई के थाने तक चली थी। भारत में आज भी एक ऐसी ट्रेन जो पिछले 150 सालों से चल रही है। इस रेलगाड़ी का नाम हावड़ा कालका मेल है। यह रेलगाड़ी पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता के हावड़ा से हरियाणा के पंचकुला जिले के कालका शहर को जोड़ती है।